हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम है मनोज। आप देख रहे हैं ट्रैवल एडिक्ट व्लॉग। तो बात अभी ऐसी है, मैं थोड़ा निकला हूँ घूमने। अब देखते कहाँ घूमने जाएंगे। ये हाईवे मुझे बहुत बढ़िया लगता है भाई साहब, कुछ भी बोलो। आज फिर से माइक टेस्ट भी हो जाएगा इस बहाने, क्योंकि पिछली वीडियो जो मैंने डाली वो, यार पता है, वीडियो बनाते टाइम तो सही आ रही है आवाज़। मैंने गैलरी में भी चेक किया, एडिट किया तो भी चेक किया, सब ठीक था। पर क्या हुआ ना, जब मैंने उसको अपलोड किया ना, तब वो यूट्यूब पे आवाज़ फटने लग गई। अगर वीडियो पिछली देखी होगी तो आप लोगों को पता चलेगा कि कैसे आवाज़ आ रही है उसमें। मतलब वैसे फट भी नहीं रही है, पर वो डिस्टर्बिंग ज़्यादा है उसके अंदर ना। मुझे भी लग रहा है कि हाँ, या तो मैंने तेज़ नहीं बोला या आवाज़ ज़्यादा आ रही है। तो देखो, अभी मैंने ना कुछ जुगाड़ ट्राई किया इसके ऊपर माइक पे। अगर एक काम कर गया तो ठीक, क्योंकि भाई देखो, चिन पैड तो नहीं है इस हेलमेट के अंदर जो मैं चाहता हूँ। कल मैंने एक कपड़ा लगाया भी था, पर वो ज़्यादा मोटा नहीं था। तब मुझे कोई मोटा और बढ़िया सा कपड़ा देखना पड़ेगा जो चिन पैड की तरह मैं लगा पाऊँ इसमें। और पता नहीं कैसे लग पाएगा, देखते हैं। बाकी आज मौसम काफ़ी बढ़िया है, हाईवे अच्छा हुआ पड़ा आज तो। सूखी सूखी सा हाईवे लग रहा है, ठंडा ठंडा लग रहा है आज। चलो, मैं तो निकला हूँ अपने किसी काम से। मुझे जाना है GK1। और मेमोरी भी पता नहीं इसके अंदर कितनी है, जितनी हो जाए। अगर GK1 के बाद मुझे लगा ना, हाँ, कि नहीं नहीं सॉरी, मैं तो ग्रीन पार्क जा रहा हूँ। अगर ग्रीन पार्क पे लगा ना मुझे कि हाँ, मेमोरी भर गई है, कुछ हुआ है, तो पता है, फिर तो एडिट करके वहीं के वहीं अपलोड मार दूंगा। मतलब अगर मैं, जैसे मैं ग्रीन पार्क जा रहा हूँ, मुझे लगा कि मेमोरी मेरा फुल हो गया है, तो मैं थोड़ा टाइम निकाल के एडिटिंग कर लूँगा और अपलोड कर दूंगा वीडियो, ताकि स्पेस खाली हो जाए। लोग ना अपने रॉ मटेरियल भी रखते हैं, मैं रख नहीं पा रहा हूँ। अब मैं अगर रॉ मटेरियल का वेट करूँगा, तो जैसे मैंने अभी, मैं मेरे मन में अभी अभी ख्याल आया है कि मैं 2 वीडियो बनाता हूँ, है ना। एक अभी मैं जाके बना लूँ, जैसे मैं अपने डेस्टिनेशन पे पहुँच जाऊँगा, वो अपलोड कर दूंगा तो मेमोरी खाली हो जाएगी। ठीक है, फिर दूसरी स्टार्ट कर दूंगा अगर कहीं और जाऊँगा। अब दिक्कत यह है कि जब मैं दूसरी की स्टार्ट करूँगा, तो जो मैं एडिटिंग में यूज़ करूँगा रॉ मटेरियल, वो भी मुझे डिलीट करना पड़ेगा। स्पेस उसकी वजह से ही भरा हुआ आता है, क्योंकि मैं फ़ोन से ही वो कर रहा हूँ ना एडिट, लैपटॉप नहीं लेके घूम रहा मैं अपने साथ। तो घर जाके करने में टाइम लगेगा। और इधर में सिर्फ एक वीडियो डलेगी 15 मिनट की, या 8 मिनट की, 10 मिनट की, जितनी भी एडिट हो पाए। तो मुझे नहीं मालूम अभी कुछ भी। बाकी देखते हैं, कैमरा तो लेना ही है। आज मैं पूरा 10 दिन बाद वीडियो डाल रहा हूँ। देख रहे हो भाई, ये पेट्रोल में उठा रही, 2 बार हो गया मेरे साथ। स्कूटी चलते चलते बंद हुई है। मैंने, अगर वीडियो में दिखा होगा, तो मैंने 2 बार पावर बटन ऐसे से दबा के ऑन ऑफ किया है। ये देखो, ये गई। भाई साहब क्या बताएं, ऐसे ऐसे तो चल रहा है मेरे साथ। तो नहीं, क्या हुआ अभी? अभी स्टार्ट नहीं हो रही थी, जैसे तैसे स्टार्ट हुई, तब ये दिक्कत आ रही है। जब ऊपर देखो start। अरे यार, ऊपर आ गए तो नीचे क्यों जाना है, ऊपर से चला जाओ। पता नहीं कैसे ऊपर चढ़ा लेते हैं गाड़ी की। एक्सीडेंट होने के चांसेस इससे ज्यादा होते हैं। और उसने आधे रास्ते पे कर रखी है गाड़ी। इस पुल पर बहुत झटके लगते हैं।
ऐसा लगता है बारिश हो सकती है। हो सकता है हो जाए बारिश। ले, बारिश का तो पता नहीं, जाम जरूर लग सकता है। चलो, कोई नहीं, जाम ही तो है। यार ट्रैफिक क्यों लग गया? भाई लोग तो देखेंगे, देखो जब तक तुम्हारे पास कैमरा नहीं है। कैमरा छोड़ो, तो लोग तो देखो देखेंगे जब तक तुम्हारे पास कैमरा नहीं, तुम्हारे पास तुम्हारा फोन है। लोग देखेंगे फोन को टांगा हुआ है इसने, माइक लगा के। लगता है बारिश चालू हो गई, बूंदे गिरनी स्टार्ट हो गई है एक दो। देखा, धूप निकल गई, धूप निकली हुई है लेकिन बूंदे गिर रही है हाथों पे, हल्की हल्की, नहीं पता चल रहा है वो, क्योंकि थोड़ी बहुत तो बूंदे गिरती है, तुम्हें पता चल ही रहा है। और धूप भी निकली हुई है, वो भी दिख ही रहा है। मे भी बारिश ना भी हो। मुझे यार एक एक्सटेंडर लेना ही पड़ेगा, मेरे को ना दिक्कत होती है, मुझे समझ में नहीं आता रिकॉर्डिंग हो रही है नहीं हो रही है। ठीक है, क्योंकि एक तो फोन है ना, हेलमेट इससे भारी हो जाता है, आगे ज़्यादा लटक जाता है। फिर वो क्या बोलते हैं, मैंने एक्सटेंडर लिया भी नहीं है कुछ ऐसा, तो फ़ोन इतने पे मतलब माउंट होता है कि मुझे दिखता ही नहीं है रिकॉर्डिंग हो रहा है नहीं हो रहा है। तो मुझे हमेशा हेलमेट पहनने से पहले रिकॉर्डिंग का बटन दबाना पड़ता है, समझ रहे हो ना? तो ये दिक्कत है मेरे साथ। मैंने सबसे पहले वीडियो बनाई थी यहाँ से, उसमें भी वॉल्यूम ही नहीं है, मतलब वॉल्यूम है, आवाज़ कट रही है इतनी सारी, नम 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 ऐसे करके आवाज़ आ रही है उसमें ऐसे। बस भगवान ये वाला चल जाए। लास्ट टाइम डाली थी, उसमें आवाज़ समझ में तो आ रही है पर डिस्टर्बेंस ज़्यादा है। ये बारी क्लीन हो जाए बस, भगवान से यही दुआ है। देखते हैं, बाकी क्या ही कर सकते हैं। फिर चिन पैड का जुगाड़ करना पड़ेगा, क्योंकि इतना तो मैं समझ गया हूँ, चिन पैड के बिना काम नहीं चलेगा मेरा। चिन पैड, चिन माउंट, जो भी उसे बोलते हैं, क्योंकि नीचे से तो हवा आ ही रही है ना। मतलब हेलमेट से ज़्यादा ना कैमरा चाहिए, कैमरा किसी भी इसमें ना, मतलब कैसे भी करके कैमरा चाहिए। मुझे पता लगा नहीं था कि मेरे इतने व्यूज़ आ जाएंगे, धीरे धीरे आ रहे हैं पिछली वीडियो पे मेरे। मतलब ज़्यादा भी नहीं है, पर जितने भी आए हैं ना उतने भी मेरे लिए बहुत है, क्योंकि वो ना धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। एक होता है एक जगह पर रुक जाना, पर वो व्यूज़ में आ रहे हैं। ठीक है, और अगर व्यूज़ आ रहे हैं तो मतलब ये मेरे लिए अच्छी बात है। अगर वो एक दो पे 18 19 पे ऐसे अटक जाता, रुक जाता, व्यूज़ बढ़ते ही नहीं, तो बात अलग थी, पर व्यूज़ आ रहे हैं, लोग देख रहे हैं तब भी। तो इसलिए मेरा प्लान है कि मैं और अच्छी वीडियोस बनाऊँ और अच्छे तरीके से बनाऊँ। ये ना शौक है मोटो व्लॉगिंग का, तो मैं मतलब बस इसे पूरा करना चाहता हूँ, और कुछ नहीं है, मुझे ये पूरा करना है कैसे भी ना। तो जो जो सामान इसके लिए चाहिए होता है वो भी लूँगा धीरे धीरे, तभी ये चल जाए। क्या पता आगे जाके मैं माइक भी अच्छा ले लूँ, कैमरा तो मुझे लेना ही है। मेरी पहली डेस्टिनेशन तो आने वाली है, बस रिकॉर्डिंग हो गई हो यार, मेरा दिमाग खराब हो जाएगा। मुझे फिर और क्या चाहिए? KFC चिकन क्रिस्पर हील, सॉरी मील। यार काफी टाइम हो गया, KFC भी नहीं गए। बर्गर किंग मतलब महीने में 3 4 चक्कर लग जाते थे। ये बात कर रहा हूँ मैं 2024 की, ठीक है। और 2024 में भी मेरे ख्याल से जनवरी फरवरी नहीं नहीं, जून जून, जून के बाद नहीं हो पाया कहीं आना जाना कुछ भी।
और जो वो लास्ट था शायद, अगर मुझे ठीक से याद तो नहीं है, शायद वही लास्ट था। मैं धर्मशाला भी गया था घूमने, पंजाब धर्मशाला। उसके बाद तो मैं घूमने भी नहीं गया हूँ। नहीं हो पा रहा यार, क्या करें। चलाते तो है, हो जाए, हो ही नहीं पा रहा। देखो देखो, अब देखो स्कूलों की छुट्टी हो गई ब्रो, और इधर लग गया जाम। अच्छा हो ही नहीं सकता। अब फिर से लोग मुझे देखेंगे, इसने कैमरा लगाया हुआ है। ये चीज भी तो निकाल ली ना अपने अंदर से। लोग देख रहे, देखने दो। मुझे ना ये जिप्सी पसंद आती है, ये वाली जिम्मी जिप्सी। भाई कलर देख, साइज देख, छोटी सी है, क्यूट लगती है मुझे। कुछ लोगों के चक्कर में जाम लग जाता है। एक तो वो जा रहा, पता नहीं कहाँ पे जा रहा। चलो भाई, चलो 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 भाई, चलो चलो भाई, चलो चलो। ये है ना, क्या बोलते हैं उसको, ये सीमेंट घोलने वाला जो भी मशीन बोलते हैं इसको, इसकी वजह से जाम लगा हुआ था पीछे। और अभी स्कूलों की छुट्टी भी हुई है। इधर एक स्कूल है, तो देखो बस खड़ी है ना, बच्चों से भरी हुई। इनके चक्कर में भी जाम लग रहा है, क्योंकि वो एक तरफ से आ रही है, ये एक तरफ से जा रहा है। इसमें तगड़ा जाम लगाया हुआ है। बस कैसे करूं मैं इसको। साइड से जा नहीं सकते, वहां से गाड़ियां आ रही है। इधर से क्रॉस करने के जब सोचो तो चला, ये लाइन कट कर। कैसे क्रॉस करें। अरे सर, मौका तो दो क्रॉस करने का, थैंक यू सो मच। और ये हम निकल गए। मैं आ गया हूँ अपने डेस्टिनेशन पे। किसी की सही लोकेशन दिखाना सही नहीं है, इसलिए मैं दिखाऊंगा भी नहीं अभी। उत्तरी, मैं ज्यादा आगे आ गया। अबे यार, पीछे जाना था। ज्यादा आगे आ गया, उधर जाना था। देखा, मैंने कैमरा लगाया हुआ है, और मेरे को क्या ही बताऊं मैंने ना ध्यान नहीं दिया, मैं गलत चला गया। हाँ, तो मैं बोल रहा था किसी की लोकेशन दिखाना ठीक नहीं है, इसलिए मैं कट कर दूंगा। ठीक है, चलो मिलते हैं फिर। बाय बाय। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। भाई तो देखो, बात ऐसी है, मैंने जुगाड़ किया। हेलो, मेरा काम हो गया, ग्रीन पार्क वाला। अब मैं अपनी अगली लोकेशन पे जा रहा हूँ। ठीक है, दूसरा काम निपटाने। तो हुआ ये कि मैंने अपनी आधी रिकॉर्डिंग देखी जो मैंने अभी तक की जुगाड़बाजी करके, जो भी मैंने सोचा था वो कुछ काम नहीं आया। आवाज़ पहले से ज़्यादा और ख़राब आई है। ठीक है, अब माइक फिर सेट किया है, भगवान करे अब सही आ जाए। पता नहीं क्या ही होगा, मेरे को मालूम है जब तक चिन माउंट नहीं लगेगा ना, तब तक मेरा काम नहीं बनेगा। चिन माउंट के बिना नहीं हो पाएगा। उसमें काफ़ी हवा रोक लेता है माइक, वो चिन माउंट। तो चिन माउंट के बिना तो नहीं हो पाएगा। तो मेरा पैर फंस गया था, पता। चिन माउंट के बिना नहीं हो पाएगा मुझे लग रहा। देखो, वो जुगाड़ तो किसी काम का नहीं था। पता है, अभी मेरे को एक बार को लगा भी था, मेरा माइक गिर गया।
बहुत अच्छा उधर पास में गिरा था। यार लाल बत्ती इतनी हो रही है, रिकॉर्डिंग चल रही है, मेरी मेमोरी भर जाएगी तो कुछ रिकॉर्ड ही नहीं हो पाएगा। देखो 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 देखो, ये देखो, देख रहे हो रॉन्ग साइड। कुछ नहीं हो सकता ऐसे लोगों का जो खुद मरना चाहते हैं। फाइनली लाल बत्ती से निकले हैं। अब मैं जा रहा हूँ, इस तरफ जा रहा हूँ ना, नेहरू प्लेस की तरफ। मतलब जेके, मैं जा रहा हूँ JK 2। JK 2। चलो अच्छा ये रेड लाइट नहीं हुई, नहीं तो मेरी रिकॉर्डिंग बर्बाद होती। मेमोरी भर जाती है यार, मुझे वैसी प्रॉब्लम नहीं, मेमोरी भर जाती है। एक तो बारिश का भी दिक्कत है। कभी भी हो सकती है बारिश। बर्गर एंड 1 QT ऑन दिस बाइक। जो बर्गर लेके जा रहे क्यूटी है ये, क्यूटी, समझ रहे हो? किसने लिया जोमेटो का बैग उसका भी नहीं मालूम, उसको क्यूटी बोल रहा है। क्यूटी, वो क्यों बढ़िया भाई। तो यार मैं ही फंस जाऊंगा नहीं तो यहीं पे। बस बहुत जाम लगा यार, तो जानते नहीं होते। सोचा तो मैं मूलचंद से चला गया था, वो ज्यादा बढ़िया था, जल्दी पहुंचता मैं। यहाँ तो पता नहीं क्यों जाम लगता है इतना, रेड लाइट है कि क्या है। मैंने पहली बार देखा है इधर इतना जाम, इतना होता नहीं है यहाँ पे। मस्त पसीने आ गए हैं, पर जाम नहीं खुल रहा। कभी कभी मन करता है ऐसे लोगों को कूटने का। जब जाने में नहीं सीधा है तो तुम लेफ्ट पे क्यों खड़े हो यार? जो लेफ्ट से जाना चाहते हैं, जिनके लिए रास्ता बना है लेफ्ट से, उनको तो जाने दो। नहीं, वहीं पे भी आगे खड़े ही होना है, पागल के बच्चे। और ये लाइन तो मैं नहीं काटूंगा, है पागल के बच्चे। तो जब जाना सीधा तो लेफ्ट पे खड़े क्यों हो? वो रास्ता क्यों ब्लॉक कर रहे हो? उस चक्कर में जाम लगा होता है इतना। अब इधर भी जाम लगा है। आज सब जगह जाम मिलेगा क्या? इधर क्यों जाम है? स्कूल की छुट्टी तो हो चुकी है, सब अपने घर जा चुके हैं, कपड़े चेंज करके नहा के लेट चुके हैं। ट्यूशन जाने की तैयारी, बच्चों की जिंदगी में कुछ बचा नहीं है ज़्यादा। पर हाँ भाई, जब तक बच्चे हैं ठीक है, क्योंकि उनको कमाने की तो टेंशन नहीं है ना। बस सुबह उठे, जैसे तैसे नींद खराब की अपनी, स्कूल गए, स्कूल से आए, खाना वाना खाया, थोड़ा आराम किया, नहीं तो सो गए, शाम को ट्यूशन गए, आए, अपना होमवर्क किया, ट्यूशन का भी स्कूल का भी, सो गए। सिंपल। और कमाने लग गए तो ये भी लेना है, वो भी लेना है, इसके लिए पैसे चाहिए, उसके लिए भी चाहिए, फैमिली को पालना है वो अलग। उफ, हम बच्चे अच्छे थे यार। मैं चला तो रहा हूँ इतनी तेज, इसमें कितना रिकॉर्ड हो रहा है। अरे फिर बूंदे गिरने लग गई। बारिश होगी तो करवा दो भगवान, अब तो करा दो। JK 2 में एक से एक बंगले हैं, ठीक है। एक ना इंस्टाग्राम पर वायरल हुआ था, देखो, ऐसी भी कोठियां हैं, ऐसे भी बंगले हैं, सेम बंगला दिखाऊंगा मैं, ठीक है।
पता नहीं रोहिणी में हुआ था, कहाँ पे हुआ था वो वायरल। मैं सेम दिखाता हूँ यहाँ पे, और मैं तो काफ़ी टाइम से देख रहा हूँ। बस आ गया ना। इधर से हमें जाना है पुल के नीचे। पहले बहुत चक्कर लगते थे पता है इस रास्ते के, शाम को 5:30 के बाद। ग्रीन पार्क ये वाला रोड, मतलब बहुत ज़्यादा। अब तो पिछले 1.5 सालों में बंद हो, 1.5 साल पहले बंद हो गया। 1.5 सालों में भी नहीं, 1.5 साल पहले ही बंद हो गया। हाँ तो अब भाई बंगले की बारी है भाई। अब ना लेफ्ट साइड पे देखना, ये दुकान खत्म होते बंगले स्टार्ट होंगे। बढ़िया बढ़िया। मैंने एक चीज देख लिया पता है, मेरे को लगता है लोग ना हमें देख रहे हैं, हमें देख रहे हैं, हमें देख रहे हैं। कोई नहीं घुर रहा भाई। एक बार को बंदा एक बार एक चीज बोल देगा कि हाँ ये क्या कर रहा है वो, बस कोई नहीं घुर रहा। मुझे यही लग रहा कि मैंने कैमरा लगाया तो लोग मुझे देख रहे, कोई नहीं घुर रहा भाई। किसी को फर्क नहीं पड़ता, किसी को भी नहीं। तुम बनाओ यार, तुम्हें जो करना करो। देखो ग्रे कलर का दिख रहा है ना बंगला, वैसे ही डिजाइन में एक और बंगला, एक देखो ये है। ठीक है, तो मैं ग्रे वाले की बात कर रहा हूँ ना, वैसे ही एक वो हुआ था वायरल। अभी देख, कैमरे की इतनी सेटिंग कर रखी है, देखी जाएगा। मैं ना अभी एक्सीडेंट होते होते बचा है मेरा। एक मैं तुम लोगों को बंगला दिखा रहा था, और तुम्हारे बंगले के चक्कर में मेरा हो जाता अभी। अब हम आ गए अमीरों की नगरी, GK2। यहाँ तुम्हें बड़े बड़े बस बंगले ही दिखेंगे। देखो ये भी बंगले, अब भाई बंगला सिस्टम में बनते हैं, फ्लैट नहीं है वो बंगला है। देखो एक चीज तो मुझे समझ में आ गई, मोस्टली जो लखपति भी है ना, जो अच्छा कमा रहे हैं, तो भाई लोन लेके घर बना लेते हैं। उनमें छोटा सा तो घर होता है, बंगला। और वो क्या करते हैं ना, फिर वो लोन ले लेते हैं, लोन करके अच्छे इंटीरियर बाकी चीजें कर ले तो लोन भरते रहते हैं। क्योंकि भाई उसकी सैलरी उसकी कमाई अच्छी है, वो तो भर सकता है लोन हर महीने। देखो ये है ना किंग्स कोर्ट, ये ना अमीरों के ये गेम्स वगैरह जो भी होता है इन लोगों के लिए। मैं तो थक गया हूँ ना ये खुदाई वुदाई देख के ना दिल्ली में। मतलब पॉश एरिया में भी अगर ऐसे खुदाई होगी, ये चीज़ें पॉश एरिया में भी हर बार ठीक होंगी, क्या फायदा। अभी मैं व्लॉगिंग नहीं कर रहा था, मैं उससे पहले का बता दूँ, सेम चीज़ ठीक हुई थी, काफ़ी टाइम तक खुदा रहा। किसी को ये भी नहीं चाहिए तुम उसको और दे दो। वो कह रहा है कि नंबर लक्की ही नहीं है मेरे लिए। हाँ यार, अब मेरे को ना फील हो रहा है धीरे धीरे कि आज ना मेरा मन नहीं है व्लॉगिंग करने का आज। तो मैं पिछले 3-4 दिन से सोच रहा हूँ मैं कब करूँगा, क्योंकि एक एक वीडियो डाले हुए मुझे इतना टाइम हो जाता है। लास्ट की वीडियोस देखोगे तो 8 दिन 12 दिन बाद आज मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। इतना गैप दूंगा तो काम ही नहीं हो पाएगा यूट्यूब पे। 4 बज गए क्या? 3 बजने वाले हैं अभी तो टाइम है। डॉन बॉस्को स्कूल। मेरे पास
आह, चलो भाई, मैं अपनी लोकेशन पे आके एक ब्रेक के बाद मिलते हैं। ठीक है। आटा वाटा नहीं लगा ब्रेक। इधर क्या हो गया है?